ऐसे बहुत सारे लोग हैं दुनिया में और ऐसे सारे दोस्त भी हैं इस दुनिया में। तो ऐसे सोच को और ऐसे दोस्त को कुछ नहीं कर सकते। लास्ट में इतना ही बोल सकते कि जैसी जिसकी सोच, जैसी जिसके विचार। हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो चलो स्टार्ट कर दे आज के ब्लॉग को और आज के वीडियो को। गुरु पूर्णिमा क्या होती है, गुरु क्या होता है? गुरु जो होता है, जो आपको सिखाता है, आपको बढ़ावा देता है, आपके काम की प्रशंसा करता है, आपको बचपन से लेकर बड़े होने तक सिखाता रहता है बिना किसी स्वार्थ के। तो माँ बाप से बड़ा कोई गुरु नहीं होता है दुनिया में। जो कुछ भी गुरु है अपने माँ बाप ही है, जो बिना स्वार्थ के आपके साथ खड़े रहते हैं आपके साथ। तो माँ बाप से बड़ा कोई गुरु नहीं हो सकता। और आज से वर्षवास भी स्टार्ट हो रहा है। वर्षवास का पहला दिन है और पहला उपवास है। आज से 3 महीने तक उपवास रहता है वर्षवास का। तो चलो आज का ये पहला दिन है और मेरा भी उपवास का पहला दिन है। तो देखते हैं अपना ये 3 महीना कैसा जाता है और आज का पहला दिन कैसा जाएगा। Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck. Can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. We'll be right back.
A few moments later. Hey guys, so आज थोड़ा लेट हो गया ऑफिस से आने में और लगभग अभी 11 बज रहे आप देख सकते. तो चलो बात करते हैं आज दिन भर में क्या हुआ. अभी आज जो हुआ कभी एक्सेप्ट नहीं किया था कि कभी ऐसा होगा. और वापस जिस कंपनी ने मुझे सिखाया, जिस कंपनी ने मुझे बड़ा किया और जिस कंपनी की वजह से आज मैं यहाँ पे हूँ, उसी कंपनी में आज एंटर करने को मौका मिला, वो भी मेरे फ्रेंड की वजह से. और आज उसी फ्रेंड पे मैं थोड़ा सा गुस्सा था, नाराज था. उसी ने कॉल किया तो मैं सोच रहा कि नहीं उठाऊँ, लेकिन फाइनली मैंने कॉल उठाया तो अच्छा लगा, बात हुई, शॉर्ट आउट हुआ, जो कुछ भी था मिसअंडरस्टैंडिंग तो अच्छा लगा और वो भी एक शॉर्ट आउट हुआ. जब मैं पुराने वाले ऑफिस में गया तो ऐसा लग रहा था कि मैं वापस आया तो एकदम पॉजिटिव वाइब आ रही थी, अच्छा लग रहा था और एक मन में फीलिंग आ रहा था कि जो कुछ भी है इसी की बदौलत है और इसी की वजह से है. तो अच्छा लगता है कभी कभार आप पीछे मुड़ के देखते हो कि क्या हुआ था, क्या थे और कहाँ तक पहुँचे और किसकी वजह से. तो एक ग्रैटिट्यूड होना चाहिए, एक शुक्रिया होना चाहिए कि हम है इनकी वजह से है, खुल के बोलना चाहिए. नहीं तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि एक बार काम होने तक ही याद रखते, जब काम ख़त्म हो जाएगा फिर पिछवाड़े पे लात मारते और भगा देते कि जब तक काम रहेगा आपके साथ तब तक आपके साथ एकदम प्यार से बात करेंगे, जब उनका काम ख़त्म हो जाएगा तो फिर कोई फ़ायदा नहीं, फिर आपके पिछवाड़े पे लात ही रहेगा, फिर बुराई रहेगी, फिर गाली गलौज सब कुछ रहेगा, पीठ पीछे रहेगा, लेकिन सामने आएंगे तो वो बोलेंगे नहीं और कभी आपका शुक्रिया भी नहीं करेंगे. भाई ऐसे बहुत सारे लोग हैं दुनिया में और ऐसे सारे दोस्त भी है इस दुनिया में. तो ऐसे सोच को और ऐसे दोस्त को कुछ नहीं कर सकते. लास्ट में इतना ही बोल सकते कि जैसी जिसकी सोच, जैसी जिसके विचार. तो चलो आज का वर्षवास का पहला दिन था और हम लोग ने जितना हो सके उतना गुस्सा कंट्रोल करने का ट्राई किया. और अभी ये 3 महीना अगर अपना जितना हो सके उतना गुस्सा कंट्रोल करेंगे, किसी पर गुस्सा नहीं करेंगे चाहे कुछ भी हो जाए, शायद कुछ अपने ऊपर डेवलप हो जाए 3 महीने में. और अपना वीडियो शूट करने में और बोलने में भी क्या क्या अपडेट होगा ये भी पता चलेगा. तो चलो मिलते हैं अगली ब्लॉग में. अब तक अपने मेरे चैनल, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो. मिलते हैं अगली ब्लॉग में. टाटा बाय बाय.